तो हेलो गाइस, आज हम लोग RX 135 इंजन बना सीखेंगे। तो ये गाड़ी का कैरिंग प्रॉब्लम था। तो कैरिंग मतलब जानती हो, जो कैरिंग लेट में फिटिंग होता है, तो लेट हो रहा है। देखिए लेट में कैसे फिटिंग किया जाता है इसको। ये होता है प्रेशर मशीन, ये जो प्रेशर से निकाल रहा है पुराना जो कनेक्टिंग रॉड होता है, कनेक्टिंग रॉड को हम लोग निकाल रहे हैं, जो इसमें नया रिप्लेस डालेंगे। ये है कैरिंग का गाइस। ये देखिए हम लोग का लेट मशीन में इस तरह से जो निकलता है। तो हम लोग का गैस निकल गया, अभी नया रॉड डालने जा रहा है। RX 135 था, इसका प्रॉब्लम पूरा अंदर का ये जो बेयरिंग हुआ था, ये बेयरिंग टूट गया था। तो इसमें नया रॉड का साथ बेयरिंग आता है, पिन आता है, तो इसको अभी लगाएंगे। दोनों तरफ V2 वॉशर होता है, और ये हो गया ऊपर का हिस्सा। ये ट्विस्टेड इंजन होता है। अभी देखिए अच्छा से इसको नॉर्मल के बिठाएगा। इसका पार्ट आपका लेथ में ले चलेंगे, जहाँ में लेथ मशीन के द्वारा इसको सही पोजीशन में लाया जाता है। पहले तो हाथ से इसे बैठा लेंगे। इसका अगर थोड़ा सा भी अगर टाल हो तो बेयरिंग का साउंड या इंजन आपका सही नहीं घूमेगा। इस चीज़ का भी ध्यान देना। तो मशीन में इसका पूरा टाल हुआ है कि नहीं, उसका जांच किया जाएगा। देखिए लगभग हम लोग का मत्तुल का काम हो ही गया, और बाद बाकी अभी मशीन में लगा के इसको जांच किया जाएगा। अब ये देखिए ये मशीन है, आखिर ये प्रोसेस यही होता है। मशीन में लगा के इसको घुमा जाएगा। घुमाने का बाद है इसको कहाँ में साइट हुआ है या तैरा हुआ है, उस चीज़ का मालूम होता है। इसे हाथ में लेते इसको मालूम नहीं होता है। ये देख पा रहा है, इस लेथ मशीन में इसको ही इस तरफ का डालता है। बाद बाकी घुमा के अभी उसको सही मेजरमेंट में लेगा। इसके बाद दूसरा पला को उसको चेक किया जाएगा। लगभग हम लोग डाल के आ गया। तो देखिए इंजन में लगा दिए, अभी पिस्टन ब्लॉक डालने जा रहा है। ये अभी हम लोग डाल दे रहे हैं। बराबर मारो, सही से इसको बैठाना है। रिंग बहुत इसका हाथ होता है, अगर थोड़ा सा कैप्साइड होगा तो टूट जाता है। इस चीज़ का ध्यान देना है कोई भी अगर बनाएगा हमेशा। इसका रिंग 4 स्टेप का जैसे बिल्कुल नहीं होता, ये 2 स्टेप इंजन है। इसका रिंग एकदम नाजुक होने से भी चलेगा। डालने का टाइम में थोड़ा अगर कैप्साइड होगा तो टूट जाएगा। कोई कंपनी से एक बार टूट गया तो